أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم الذين يبخلون ويامرون الناس بالبخل ومن يتولى فان الله هو الغني الحميد لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وانزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله من ينصره ورسله بالغيب ان الله قوي عزيز وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ فَمِنْهُمْ مُهْتَدٍ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ. یہ سورۃ الحدید کی آیت نمبر 24, 25 اور 26 ہیں جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں, اور ان آیات میں جیسا کہ پچھلے درس کے آخر میں میں نے ذکر کیا تھا کہ اس صورت میں منافقین کا تذکرہ بار بار آ رہا ہے, اور منافقین جو کہ مسلمانوں میں مسلمان, کافروں میں کافر, مشرکین مشرک, جو جہاں جہاں جائیں جن کے پاس جائیں انہی جیسا ہو جاتے ہیں, اور ہماری عام زبان میں بھی اس طرح کا اگر کوئی آدمی ہو جس کے پاس بیٹھا اسی کا ہو جائے تو اسے منافق ہی کہا جاتا ہے. عموماً کہتے ہیں کہ منافق آدمی ہے, جن کے پاس بیٹھا ہے انہی کا اور دوسروں کا برا بھلا, اور جب دوسروں کے پاس جاتا ہے تو ان کا اور ان کو برا بھلا. منافق یہ صفت ہی کچھ ایسی ہے. آپ کے ذہن میں ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے میں نے یہ بات کہی تھی کہ منافق اس کا مادہ نون فا اور قاف, نفق, اور نفق آپ جانتے ہوں گے انگلش میں ٹنل, انگلش میں ٹنل, عربی میں نفق, اور اردو میں سرنگ. ٹنل کیا ہے؟ آپ دیکھتے ہیں بڑی لمبی لمبی ٹنلیں بھی ہوتی ہیں اور کبھی کبھی چھوٹی سی بھی ہوتی ہے, اوپر سے زمین ہے نیچے سے سڑک گزر گئی, اور بعض جگہوں پر یہ ٹنل سمندر کے اندر بنائی گئی ہے, جیسا کہ آپ کے علم میں ہوگا دبئی اور پار دبئی, ڈیرا دبئی اور پار دبئی کو ملانے کے لیے سمندر کے پانی کے نیچے سے ٹنل بنائی گئی ہے اور اسے نفق کہا گیا. ایک طرف سے گاڑی داخل ہوتی ہے دوسری طرف نکل جاتی ہے, یہ ہے ٹنل نفق. اور منافق ایک طرف سے داخل ہوتا ہے دوسری طرف نکل جاتا ہے. مسلمانوں میں داخل ہوا تو مسلمان, کافروں میں گیا تو کافر. دو رخا, دو رنگا, دوہری پالیسی,
जबान पे कुछ दिल में कुछ। कहते हैं मुंह में छुरी, बगल में छुरी और मुंह में राम राम, बगल में छुरी और मुंह में राम राम। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जबान से जोर पड़ने वाला लेकिन जब मुनाफिकीन के अड्डे पे जाता है, अपने साथियों के पास जाता है तो कहता है इन्ना माअकुम, आना माअकुम, मैं तो तुम्हारे साथ हूं, हम उनके साथ कैसे हो सकते हैं। और उन्हीं मुनाफिकीन का तज़करा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहां बड़े लतीफ अंदाज से किया। मुनाफिकों का किरदार क्या है, उनकी सीरत क्या है, उनका सलूक क्या है। पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया मा असाबा मिन मुसीबा फिल अर्द वला फी अनफुसिकुम इल्ला फी किताबिन मिन क़ब्ल अन नबरअहा, कोई मुसीबत जो दुनिया में वाक़े हो या तुम्हारी जानों पर, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ उसके पैदा होने से भी पहले लिखी हुई है। और ये बात, ये हिसाब किताब रखना अल्लाह के लिए बहुत आसान है। लेके ला तासू अला मा फातकुम वला तफरहू बिमा आताकुम, ताकि तुम जो छिन जाए उस पर हलाक ना हो जाओ, जो चीज़ छिन जाए उसके पीछे इतना हलकान ना हो जाओ, और अगर मिल जाए तो आपे से बाहर ना हो जाओ। रंज, पिछले दर्स में मैंने जिक्र किया था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोए, आंसू बहाए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश हुए, आपने मुस्कुराहटें बिखेरी और कभी कभी इतना खुल के हंसे कि आपकी दाढ़ें तक नजर आ गईं, लेकिन आपस से बाहर नहीं, हदूद शरीयत से तजावज नहीं। अल्लाह ने फरमाया ताकि अगर कुछ छिन जाए तो उस पर हलाक होने वाले ना हो जाओ, मर ही ना जाओ कि ये क्यों हो गया, और कुछ मिल जाए तो उससे उस पर इतने ना इतराने लगो, इतने खुश ना हो जाओ, आपे से बाहर ना हो जाओ कि हदूद शरीयत को तोड़ने लगो। वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला मुख्ताल इन फखूर, अल्लाह उन लोगों को जो समझते हैं कि हम जैसा दुनिया में कौन है। मुख्ताल, मुख्ताल वो आदमी जो दूसरों में से किसी को अपने बराबर ना समझे, अपने आप पर इतराता फिरे, हम चूमा दीगर नेस्त, हम जैसा तो दूसरा कोई है ही नहीं। और ये तो मारूफ बात है कि कोई किसी को अपने बराबर समझने के लिए तैयार नहीं होता। काले रंग का आदमी है, माँ बाप के नज़दीक वो इंतहाई खूबसूरत है, बड़ा प्यारा है, उनका अपना है, और उसे खुद पूछो उसके नज़दीक गोरा चिट्टा लंबा खूबसूरत कोई हसीयत नहीं रखता, उसकी ज़ात उसे सबसे ज़्यादा प्यारी है। और ये ठीक भी है, इसमें कोई शक भी नहीं, लेकिन दूसरों को हकीर समझना, उनके सामने इतराते हुए फिरना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि हम उस आदमी को पसंद नहीं करते जो इतराने वाला और शेखियां बगेरने वाला है, हवाएं छोड़ने वाला है। और ये लोग कौन हैं? ये मुनाफिकीन हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें इतना कुछ तो दे नहीं दिया कि उनके मुकाबले में दुनिया का कोई आदमी ना बचा हो। अरबों में एक करिया, अरबों में एक गांव, अरबों में एक शहर में थोड़ी सी हैसियत बन गई, वो समझ बैठे कि हमसा दुनिया में कोई है ही नहीं। अल्लाह ने फरमाया इतनी शेखी ना बिखारो, इतने ना इतराओ, इतना अपनी गर्दन को ना अकड़ाओ। अगर गर्दन को अकड़ा के कमर को सीधा रख के लंबी एड़ी वाला जूता पहन के जमीन पे बड़े अकड़ के चलोगे, लन तबलगल जिबाल तूला, पहाड़ों की ऊंचाई को तो नहीं पहुंच जाओगे।
और चलते हुए अगर ज़मीन पर ठक ठक एड़ी मारोगे, दुनिया तो हो सकता है कि देखेगी कि ये कौन आ रहा है। और अगर ख़वातीन में से कोई हो तो बहुत ही बुरा लगता है, जिसने नहीं देखना वो भी गौर करेगा कि ये ठक ठक करती हुई कौन आ रही है। अल्लाह ने फरमाया इन्नका लन तखरिकल अर्द, ये तुम्हारा ज़मीन पर ज़ोर से पाँव मारना इससे ज़मीन तो फट नहीं जाएगी, वलन तबलुगल जिबाला तूला, और पहाड़ों की ऊंचाई को भी नहीं पहुंच जाओगे। फिर इतना इतराना किस बात पर, दुनिया के पास बड़ा पैसा, दुनिया के पास बड़ी जागीरें, दुनिया के पास बड़ी जायदादें, तुम्हें तो अरबों में एक गांव में थोड़ी सी जागीरें मिली हैं, इस पे इतने इतरा रहे हो, किसी को अपने मुकाबले में समझते नहीं हो और फखूरा फख्र करते फिरते हो कि हमसा दुनिया में कोई नहीं, हम जैसा कोई नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाया यही वो मुनाफिकीन हैं, अल्लज़ीना यबखलून, जो बुखल करते हैं, जो बुखल करते हैं, अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते। और बखील आदमी का एक प्रॉब्लम ये भी होता है, उसका एक अलमिया ये है कि ना सिर्फ ये कि वो अल्लाह की राह में नहीं खर्च करता, वो अपनी ज़ात पर भी खर्च नहीं करता। बखील आदमी अपनी ज़ात पर, अपनी बीवी पर, अपने बच्चों पर, किसी पे खर्च नहीं करता। उसको एक ही शौक चराए रखता है कि मेरा बैंक अकाउंट बहुत बड़ा हो, मेरे पास इतना पैसा हो, हिसाब किताब ना रहे, उसे यही शौक है। और बीवी बच्चे अगर कहीं किसी वजह से कोई थोड़ी सी ऊंच नीच बात करना चाहें तो अमूमन एक बड़ा झूठा नारा लगाया जाता है, कहेंगे जी हम किसके लिए कर रहे हैं, किसके लिए कमा रहे हैं, ये मेरी शबो रोज की मेहनत, ये मेरी भाग दौड़, मेरा ये मेरा वो, ये तुम्हारे लिए ही तो है। इंतहाई झूठ बोलते हैं ये लोग। जो अपनी बीवी को पहनने के लिए सही कपड़ा नहीं ला के दे रहा, अपने बच्चे को खाने के लिए सही गिज़ा मुहैया नहीं कर रहा, वो कहे कि मैं तुम्हारे लिए कमा रहा हूँ। इसके अंदर एक प्यास है, इस इंसान के अंदर एक प्यास है, और वो प्यास है दौलत जमा करने की प्यास। उस प्यास को बुझाने के लिए जमा करता है, ना बीवी के लिए ना बच्चों के लिए। और अगर बीवी बच्चे इसके मर जाने के बाद इस्तेमाल करते हैं, और यकीनन करेंगे, तो ये ना देख पाएगा ना इसको कोई फायदा हो पाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाया कि ये मुनाफिकीन अमूमन बखील भी होते हैं, और बखील तो मोमन भी हो सकता है, लेकिन मुनाफिकीन खास तौर पर सहाबा के अंदर रहते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में, उस पाक मुआशरा में जहाँ सहाबा इकराम जैसे कुदसी नफूस, सहाबा इकराम जैसे फरिश्तों जैसे लोग, इंतहाई पाक बाज लोग रहते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कभी इशारा करें कि हमें इतना पैसा चाहिए, इतने मुजाहिदीन को तैयार करने के लिए हमें इतनी इतनी फलां चीज़ चाहिए, पलक झपकने में वो सारे का सारा सामान इकट्ठा हो जाया करता था। लेकिन ये मुनाफिक, ये बखील लोग ना खुद उसमें हिस्सा डालते थे, और इनकी कोशिश होती थी कि ये किसी को हिस्सा डालने भी ना दें, दूसरों के कानों में फूंके मारेंगे, कहेंगे कि किस भट्टी में पैसे झोंकते जा रहे हो, कोई फायदा है, कुछ मिलने वाला है, पास रखो तुम्हारे काम आएंगे, तुम्हारे बीवी बच्चों के काम आएंगे, जबकि ऐसे लोगों का पैसा तो खुद इनके काम नहीं आता, किसी के काम कहाँ आएगा। ये लोग सिर्फ अपनी वो प्यास बुझाने के चक्कर में रहते हैं, खुद भी बुखल करते हैं। मोमिन बखील होता है, बड़ी मशहूर व मारूफ हदीस है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबी ने पूछा या रसूलल्लाह क्या मोमिन बुज़दिल हो सकता है,
तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया हो सकता है, मोमिन बुज़दिल हो सकता है, अपनी जान का खौफ घबरा जाए कि अगर मैं यहाँ गया तो ये हो जाएगा, जहाद में निकला तो वो हो जाएगा, ईमान की कमज़ोरी के नतीजे में बुज़दिल हो सकता है। सहाबी कहते हैं कि या रसूलल्लाह क्या मोमिन बखील भी हो सकता है? आपने फरमाया मोमिन बखील भी हो सकता है, मोमिन से ये भी मुमकिन है कि पैसा खर्च करने में दिल जो है वो घटना शुरू हो जाता है। बखील आदमी का ख़ास तौर पर जब अल्लाह की राह में देना हो, किसी को देना हो, जिसका अपने बाल बच्चे पे खर्च करने को जीना चाहे वो किसी को कैसे देगा? अपनी बीवी ज़बानी बुलंद बांग दावे कि मैं बहुत प्यार करता हूँ, बीवी को जिताने में ज़रा शर्म नहीं आती, कहेगा मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, डंग का कपड़ा ला के देने को तैयार नहीं क्योंकि वहाँ पैसा लगता है। ज़बान से कहने में तो कोई खर्च नहीं आता ना। बच्चों के लिए यही कलिमा, लेकिन जहाँ पैसा खर्च करने की बारी आएगी वो पैसा जो है फौरन जेब के दबा के हाथ रख लेगा कि ये नहीं निकलना चाहिए यहाँ से। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया अल्लज़ीन यबखलून, वो लोग वो मुनाफिक वो इतराने वाले अपनी दौलत पर दूसरों पर फख्र व मुबाहात करने वाले, ये वही हैं जो बुखल करते हैं, अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते। सहाबा किराम को अल्लाह तआला की तरफ से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कहीं खर्च करने का इशारा मिलता, अपनी दौलतों के ढेर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने लगा देते। कितने मशहूर व मारूफ वाक़यात हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक पूरी की पूरी घर की पूंजी उठा के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ले आए। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मुझे लगा कि अगर मैं कभी अबू बकर से आगे सबकत ले जा सकता हूं तो आज। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमें जिहाद के लिए पैसा चाहिए, हज़रत उमर फारूक फरमाते हैं कि अबू बकर हमेशा हर मामले में मुझसे आगे निकल जाते हैं, मैंने सोचा कि मेरे पास पैसा है, आजकल मेरे पास कुछ है, आज मैं जीत जाऊंगा। घर से अपनी दौलत का हिसाब किताब लगाया, आधी को एक तरफ किया, आधी उठाई और नबी सल्लम के कदमों में ला के ढेर कर दी और फरमाया कि या रसूलल्लाह ये मेरी तरफ से हिस्सा है। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु दीगर सहाबा इकराम अपनी अपनी तरफ से हिस्से ले आए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा फलां क्या लाए हो? या रसूलल्लाह ये लाया हूँ। तुम क्या लाए हो? ये लाया हूँ। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु बड़े खुश हो रहे हैं कि आज शायद मैं बाजी ले जाऊंगा। पूछा उमर क्या लाए हो? अल्लाह की राह में दे रहे हैं, खुशी से जेद दे रहे हैं और दूसरे से आगे बढ़ जाने की नेकी के लिए और अल्लाह की राह में, ये किसी को दिखाने के लिए नहीं, ये बात अपने दिल में लिए फिर रहे हैं कि मैं आगे बढ़ जाऊं आज अबू बकर से ज्यादा। पूछा उमर क्या लाए हो? कहा या रसूलल्लाह जो घर में था आधा ले आया, 50-50 कर लिया है, आधा घर में है आधा मैं ये ले आया। पूछा अबू बकर तुम क्या लाए हो? तो हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं या रसूलल्लाह घर में जो कुछ था वो ले आया हूं, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत घर छोड़ आया। हजरत उमर फारूक फरमाते हैं कि मैं अबू बकर से कभी भी नहीं जीत सकता, अब ये इतराफ करना पड़ा कि आज क्या और आइंदा क्या, पहले तो देख चुके थे, कहा कि मैं आइंदा भी कभी अबू बकर से नहीं जीत पाऊंगा, मैं समझा था कि आज मैं सब कुछ लेके जा रहा हूं, आधी दौलत आधी अब आधा माल, लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक फिर जीत गए। सहाबा इकराम इस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपनी दौलत ला रहे हैं, जान हथेली पे रखी हुई, जब चाहे मांग ले, जहां चाहे तलब कर लें, लेकिन
منافق جہاد کے لیے نکلنے کو تیار نہیں، جہاد کے لیے پیسہ دینے کے لیے تیار نہیں، فقیروں مسکینوں کے لیے بیت المال میں پیسہ جمع کرانا ہو اس کے لیے تیار نہیں، نہ خود دیتا ہے نہ کسی کو دینے دیتا ہے۔ یہ صرف بخیل ہی نہیں بلکہ بخیل گر ہے، یہ دوسروں کو بھی بخیل بنا رہا ہے۔ کاریگر کام کو جاننے والا اور بخیل گر لوگوں کو بخیل بنانے والا۔ اللہ نے فرمایا کہ صرف یہ نہیں کہ یہ بخیل ہے، الذین یبخلون ویامرون الناس بالبخل، اور لوگوں کو بھی بخل کا یہ حکم دیتے ہیں، مشورے دیتے ہیں، کہاں پیسہ ڈالتے جا رہے ہو، کیا فائدہ ہوگا، کیا ملے گا، خود پاس رکھو تمہارے کام آئے گا، بیوی بچوں کے کام آئے گا۔ اللہ رب العزت فرمایا وَمَن يَتَوَلَّى، اور جو اعراض کرے، جو پھر جائے، جس نے اعراض کیا، فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ، اللہ غنی، اللہ بے پرواہ، اور حمید اللہ تعریفوں والا، استودع صفات۔ اگر اللہ غریب کے لیے مانگتا ہے تو کیا یہ سمجھا جائے کہ اللہ نعوذ باللہ فقیر ہے؟ اللہ غنی ہے، اسے کسی کی دولت کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے تو ہماری قربانیوں کے بارے میں فرما رکھا ہے لَن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن ينالہ التقوی منکم، اللہ کو تمہاری قربانیوں کا خون، تمہاری قربانیوں کا گوشت نہیں پہنچتا، وہ تو ہم کھا جاتے ہیں، اپنے دوست و احباب کو کھلا دیتے ہیں، رشتہ داروں کو، پڑوسیوں کو، غریبوں مسکینوں کو کھلا دیتے ہیں، اللہ کو ان میں سے کیا پہنچتا ہے؟ اور ابھی تو ہمیں یہ بھی اجازت ہے کہ جتنا کھا سکو کھا لو، شروع اسلام میں تھا کہ قربانی کرو اور 3 دن سے زیادہ آپ کے گھر میں گوشت نہیں بچنا چاہیے، 3 دن اور بس، 3 دن میں شب و روز جتنا کھا سکتے ہو کھا لو، 3 روز کے بعد یہ گوشت دوسرے گھر میں لازم، یعنی حساب کتاب کر لو، 3 دن میں کتنا کھا سکتے ہو گھر میں رکھ لو، باقی جو ہے وہ بانٹ دو۔ مسلمان عام ہو گئے، دولت عام ہو گئی، صحابہ اکرام کے پاس پیسہ عام ہو گیا، قربانیاں عام ہو گئی، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے تمہیں 3 دن تک گوشت روکنے سے منع کیا تھا، اب تمہیں اجازت ہے جتنا چاہے کھاؤ، جتنا چاہے رکھو۔ تو یہ نہ صرف 3 دن بلکہ سارا گوشت ہم کھا جاتے ہیں۔ کئی گھروں میں ڈیپ فریزر ہوتے ہیں نا، بڑے سلاجے، ایک تو ہے کھڑا، اس میں گھر کی سبزی بھاجی رکھ لی، ایک ڈی فریزر ہم نے رکھا ہوا ہوتا ہے جو صندوق ٹائپ زمین پہ پڑا ہے، اس کا ڈھکن، اس کا چھت بڑا سا اٹھایا، اس میں تو 2-4 بکرے ویسے ہی آ جاتے ہیں، ایک بکرا اگر قربانی کریں گے تو ڈی فریزر آرام سے اسے ہضم کر لیتا ہے، آپ چاہے مہینہ کھاتے رہیں۔ اہم اللہ رب العزت کو ہم سے کیا چاہیے؟ فرمایا لَن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها، نہ گوشت نہ خون، کوئی چیز اللہ کو نہیں پہنچتی، ولکن ینالہ التقوی منکم، اللہ کو تمہارے دلوں کا تقوی پہنچتا ہے، اللہ دلوں کو دیکھتا ہے، اللہ تمہاری دولت، تمہاری شکل، اللہ تمہارا لباس، اللہ تمہاری شکلوں، تمہاری دولتوں کو نہیں دیکھتا، اللہ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے، تمہارے عملوں کو دیکھتا ہے۔ اس اللہ رب العزت نے شاہ مایا وَمَنْ يَتَوَلَّ، جو آدمی پھر جائے گا، اللہ کے احکام سے منہ موڑ لے گا، اعراض کرے گا، فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ، اللہ غنی ہے، اللہ مالدار ہے، اللہ بے پرواہ ہے، اسے کسی کی کوئی حاجت نہیں، وہ کسی کے ہاتھوں مجبور نہیں۔
الحمید، وہ استودہ صفات، وہ صفتوں کے لائق حمید حمد، وہ صاحب حمد و ثنا ہے، تمام تعریفیں ہر طرح کی ثنائیں صرف اس کے لیے. اور جب اللہ حمید ہے، اللہ تعریف کے لائق ہے، تو یقیناً اسے وہی لوگ بھی پسند ہیں جو تعریف کے لائق ہوں، جو اچھے ہوں، اچھی صفتوں کے مالک ہوں. کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی ایک حدیث میں ارشاد فرمایا ہے، ان اللہ طیب ولا یقبل الا طیباً، اللہ طیب ہیں، اللہ پاک ہیں، اور طیب و پاک کی چیز کے سوا وہ کسی چیز کو قبول ہی نہیں کرتا. اللہ طیب ہے، اللہ حمید ہے، اللہ بڑی صفتوں والا ہے، اور اللہ کو بندے بھی وہی پسند ہیں جو اچھی صفتوں کے مالک ہوں. هو الغنی، وہ غنی ہے، وہ مالدار ہے. یہود کہا کرتے تھے نا، نعوذ باللہ، اللہ فقیر ہے. یہود نے، اللہ نے کہا قرضہ دو، یہ آیات گزر گئی ہیں، قرضہ دو غریبوں مسکینوں کے لیے، اللہ کو قرضہ دو. تو یہود نے کہا کہ اللہ، نعوذ باللہ، فقیر ہے. کہا ہم غنی ہیں، اللہ فقیر ہے. اللہ رب العزت فرمایا نہیں، اللہ غنی ہے، وانتم الفقراء، فقیر تم ہو. اللہ کو کسی کی کوئی حاجت نہیں، کسی کی کوئی مجبوری نہیں. اللہ اتنا غنی ہے، پوری کائنات کا مالک وہ، پوری کائنات کا خالق وہ، تمام دولتوں کا وارث وہ. پہلے ایک آیت گزر گئی ہے نا کہ اللہ ہی ہر چیز کا وارث ہے. ہمیں جو ملا ہوا ہے، اس سے، اس کی رحمتوں کے خزانوں سے تھوڑا تھوڑا ملا ہوا ہے، اسے ہی، اسی سے لے کر اسی کی راہ میں خرچ کر دیں تو اسے راضی کر سکتے ہیں، اور اگر بخل کریں تو یہ منافقین والا کام ہے، یا ضعیف الایمان مسلمانوں والا کام ہے. لقد ارسلنا رسلنا بالبینات، اللہ نے فرمایا کہ ہم نے رسولوں کو بھیجا، بالبینات، وانزلنا معهم الكتاب، اور انہیں ہم نے کتاب دی، ان کے ساتھ کتاب نازل کی، والمیزان، اور میزان، ترازو. انبیاء کرام کے لیے اللہ رب العزت نے یہ تین چیزیں بطور خاص یہاں ذکر فرمائی ہیں کہ ہم نے انبیاء کو بھیجا اور انہیں تین چیزیں دی، اور ان تین چیزوں میں سے پہلی ہے بینات. یہ آیت نمبر 25 ہے جو آپ کے علم میں ہے کہ میں نے شروع میں سورۃ الحدید کا تعارف کرواتے ہوئے بھی اس کا تذکرہ کیا تھا کہ اسی آیت میں حدید کا ذکر بھی آیا ہے. لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وانزلنا الحديد وانزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس. اسی آیت میں اللہ رب العزت نے اس سورت کا نام بھی ذکر فرمایا ہے. فرمایا ہم نے انبیاء کو تین چیزیں دیں، دنیا میں عدل قائم کرنے کے لیے، اجتماعی عدل اور انفرادی عدل. اس عدل کو قائم کرنے کے لیے، دنیا میں دین کو نافذ کرنے کے لیے، اللہ رب العزت نے انبیاء کرام کو صرف یہ کہہ کے نہیں بھیجا کہ آپ بس جا کے صرف لوگوں کو یہ کہہ دو اور بس. اللہ رب العزت نے انبیاء کو پورا پروگرام دے کے بھیجا، حکومت قائم کرنے کا پورا انداز دیا، اس کے لیے کیا کیا چاہیے وہ چیزیں مہیا کیں. اور اس آیت میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہم نے، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات، ہم نے رسولوں کو نشانیاں، واضح نشانیاں دے کے بھیجا. اور وہ نشانیاں ہمارے رسولوں کے بارے میں بتاتی ہیں کہ یہ رسول سچا ہے. وہ نشانیاں، وہ بینات، یہ بات بتاتی ہیں کہ یہ نبی، یہ شخص جو بات کہہ رہا ہے وہ بات بھی سچی ہے.
اور وہ نشانیاں یہ بتاتی ہیں کہ یہ نبی جو پیغام لے کے آیا ہے، اس کے پاس جو کتاب ہے قرآن کریم ہے، یہ بھی سچا ہے، اللہ کا کلام ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنے انبیاء کو ان کی نبوت کی تصدیق کے لیے اللہ رب العزت نے ان کو نشانیاں دیں، ان کو معجزات دیے، اور ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا معجزہ، معجزہ خالدہ، یہ قرآن کریم ہے۔ معجزہ خالدہ، قیامت تک رہنے والا معجزہ۔ اللہ رب العزت نے یہ تین چیزیں، پہلی البینات، واضح اور روشن نشانیاں، معجزات، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات یا دلائل نبوت، وہ چیزیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی صداقت کی دلیلیں ہیں، وہ ایک نہیں، دو نہیں، بے شمار، حتیٰ کہ بعض آئمہ نے کتابیں لکھیں دلائل النبوہ، امام بیہقی رحمہ اللہ، اسی طرح دیگر آئمہ کی کتابیں دلائل النبوہ، نبوت کے دلائل، وہ معجزات جو اس بات کا پتہ دیتے ہیں کہ یہ شخص عام نہیں، یہ کوئی خاص شخص ہے۔ بشر سے تو دنیا بھری ہوئی ہے، یہ دیکھنے میں بشر ہی ہے، لیکن ایک خاص بشر ہے، اللہ کے انبیاء میں سے ایک نبی ہے، اللہ رب العزت نے اس کو نبوت دی ہے، منصب نبوت پر سرفراز کیا ہے، اور اللہ رب العزت نے اس سے جو کام لینا ہے اس کا پورا طریقہ، اس کے لیے پورا مٹیریل، اس کے لیے پورا لائحہ عمل، پورا نظام اللہ نے دیا، اور فرمایا سب سے پہلی چیز بینات، لوگوں کو یہ یقین ہو جائے کہ یہ واقعی نبی ہے۔ اور مشرکین مکہ نے، بلکہ پہلے انبیاء نے، موسیٰ علیہ السلام کی قوم دیکھ، کسی بھی نبی کے ساتھ جب قوم نے مطالبہ کیا، اللہ رب العزت نے اس نبی کی نبوت کو ثابت کرنے کے لیے مطالبہ پورا کر دیا، وہ قوم مسلمان ہوئی یا نہیں، وہ ایمان لائی یا نہیں لہی، یہ الگ بات۔ حضرت صالح علیہ السلام کا واقعہ مشہور ہے، سعودی عرب میں ان کی جگہ بھی ہے، مدائن صالح، سعودی عرب میں محافظہ العلا، مدینہ منورہ سے تبوک جاتے ہوئے سینٹر میں یہ جگہ آ جاتی ہے۔ اللہ رب العزت نے کس علاقے میں نبی کو بھیجا ہے؟ پہاڑ ہی پہاڑ، اور اس قوم نے پہاڑوں کو کھود کے اس کے اندر اپنے گھر بنائے ہوئے، وہ گھر آج تک محفوظ ہے، دیکھنے کی جگہ ہے، بیٹھنے یا لیٹنے کی نہیں، کیونکہ اس قوم پر عذاب نازل ہوا تھا، لیکن جاتے ہوئے گھومتے ہوئے دیکھنے والی جگہ ہے، بڑا پہاڑ، اور وہ پہاڑ اپنی جگہ قائم ہے، اس کے اندر بہترین گھر بنے ہوئے۔ کہیں لکھا ہوا ہے کہ یہ مجلس ہے، یہ مطبخ ہے، یہ ان کا کچن تھا، یہ ان کا ڈرائنگ روم تھا، یہ ان کا بیڈ روم تھا، اتنے بڑے بڑے کمرے پہاڑ کے اندر۔ اس قوم کو اللہ رب العزت نے نبی دیے حضرت صالح علیہ السلام۔ حضرت صالح علیہ السلام کہتے ہیں کہ اگر تم نبی ہو تو ذرا ہمیں اس پہاڑ میں سے اونٹنی تو نکال کے دکھاؤ۔ پہاڑ سامنے لوہے کی طرح سخت، کہتے ہیں کہ اس میں سے ہماری آنکھوں کے سامنے اونٹنی نکلتی نظر آ جائے تو ہم سمجھیں گے کہ تم نبی، مان لیں گے۔ اونٹنی آ گئی، اللہ رب العزت کے حکم سے پہاڑ سے اونٹنی نکل آئی، اللہ نے پہاڑ کو چیر کر اس میں سے گوشت پوست کی اونٹنی نکالی، کھاتی بھی ہے، پیتی بھی ہے، چلتی بھی ہے، اور فرمایا کہ یہ بڑے سائز کی، بڑے قد کی اللہ کی اونٹنی ہے، اس اونٹنی کو کچھ کہنا نہیں، پانی پینے کے لیے رکاوٹ نہیں کرنا، چارہ کھانے کے لیے رکاوٹ نہیں کرنا، لیکن اس قوم میں سے ایک بدبخت اٹھا، فعقروہا، اس اونٹنی کی کھونچیں کاٹ دی۔
अल्लाह रब्बुल इज्जत से मांग के मौजजा लिया लेकिन अपनी शरारतों से बाज नहीं आए। और आज वो जगह आप अपनी आंखों से जाके देख सकते हैं, वो जगह महफूज की गई है कि यहाँ से ऊँटनी निकल के आई थी, वो पहाड़ की जगह महफूज है। बहुत आगे तक अब उन्होंने जाली लगा दी है लोहे की, उन्हें मालूम था कि पाकिस्तानी आएंगे, हिंदुस्तानी आएंगे, बांग्लादेश वाले आएंगे, वो ये जगह भी चाट जाएंगे। काफ़ी दूर से उन्होंने बाकायदा अब लोहे का जंगला लगा दिया है, अब आप उस पहाड़ को हाथ नहीं लगा सकते, उसके पास नहीं जा सकते। कहाँ कहाँ जालियाँ लगाने की ज़रूरत पड़ रही है, अंदर नहीं जा सकते तो जाली के पास खड़े सिपाही को ही कह रहे हैं रोजे दी जाली चुम लैन दे, तेरी खैर होवे पहरेदारा रोजे दी जाली चुम लैन दे। यहां पुलिस वाले खड़े हैं ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्रे मुबारक जब जाली है सामने, वो कहते हैं कि हाथ भी ना लगाओ, सलाम कहो, आगे जाओ। और ये हमारा कोई पाकिस्तानी पंजाबी शायर आया हुआ है, वो कह रहा है तेरी खैर होवे पहरेदारा, पहरेदार तो आप समझते ही हैं ना, तेरी खैर हो, ये भी सीधा सा लफ्ज है कि ऐ पहरेदार, ऐ अस्करी, ऐ सिपाही, तेरी खैर हो, अल्लाह तुझे खैर अता करे, मुझे हाथ लगा लेने दे, मुझे जाली का बोसा कर लेने दे। अब हुकूमत को कहाँ कहाँ जालियाँ लगानी पड़ी, जंगल में पहाड़ उसके सामने जाली लगानी पड़ गई कि कहीं ये पत्थर भी ना तोड़ के ले जाए। हजरत साले अलैहिस्सलाम, अंबिया किराम सारे, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबियों को अल्लाह ने बयनात, नबियों को अल्लाह ने रोशन निशानियाँ, नबियों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मौजज़ात अता किए, और पहले अंबिया के मौजज़ात, हमारे नबी सल्लम के मौजज़ात, मैंने अर्ज़ किया कि तीन तीन चार चार जिल्दों की किताबें दलाइलुन्नबुवा के मौजू पर, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कौन कौन से मौजज़े दिए, उन दलाइलुन्नबुवा में बहुत सारी जाली चीज़ें भी जमा कर दी गई, जैसा कि हमारे यहाँ आदत, कुछ ज़ईफ़ रिवायतें, कुछ सही रिवायतें मिला जुला के काफ़ी बड़ा मजमुआ जमा कर दिया गया, लेकिन सही सनद से साबित मौजज़ात भी जमा किए जाएँ तो एक किताब बन जाती। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की सदाकत का सबूत मुहैया करने के लिए, अल्लाह को मालूम है कि ये मेरा नबी है, मुसलमान मान चुके हैं कि ये मेरा नबी है, लेकिन जो इनकार कर रहे हैं, जो मुतालबे कर रहे हैं कि नबी हो तो बताओ ये चांद जो है ये दो टुकड़े हो जाए, आधा पहाड़ी किस तरफ से गुजरे आधा उस तरफ से गुजरे वो भी हो गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत को साबित करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वो भी कर दिखाया। लेकिन जिसको ईमान नहीं लाना, नहीं लाया, कहने लगे देखो कितना बड़ा जादूगर है, चांद को भी दो टुकड़े करके दिखा दिया। अल्लाह ने फरमाया कि हमने अंबिया को, रसूलों को भेजा बयनात देकर, وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ, और उन्हें किताबें दी, चार मोटी मोटी मशहूर किताबें, और दीगर अंबिया को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिस साइज की जैसी किताबें दी, सहायफ दिए, वो हमें मालूम नहीं, लेकिन उनका जिक्र कुरान करीम के अंदर मौजूद है। यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहा है कि हमने अपने रसूलों को किताबें दी, अब किताब छोटी हो या बड़ी, अगर सिर्फ एक सफ़े का कोई पेपर हो तो अरबी में उसे भी किताब कहते हैं, बल्कि इस तरफ से देखें तो अच्छा है, ये भी किताब है, एक ही सफ़ा, इसको खिताब भी कहते हैं और किताब भी कहते हैं। और इस किताब में क्या लिखा हुआ है, कल नहीं बल्कि अगली जुमेरात को इंशाअल्लाह इसी जगह मौलाना मेराज रब्बानी साहब का खिताब होगा। एक ही सफ़ा किताब कहलाता है, और सहीफा दो चार छः दस बीस पचास सौ सफ़े हो गए, सहीफा हो गया। कराची से एक मजल्ला निकलता है, उसका नाम है सहीफा, और वो मेरा ख्याल है कि आजकल मंथली है, वो
वो तकरीबन 100 सफ़े के करीब पहले छोटा था, बाद में बड़ा होता रहा सहीफ़ा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अम्बिया किराम को मुख्तलिफ़ साइज़ की, मुख्तलिफ़ मकाम की, मुख्तलिफ़ ज़बानों में किताबें अता फरमाई। फरमाया कि हमने अम्बिया को, रसूलों को रिसालत दी, उनको मौजज़ात अता किए और उन पर किताब नाजिल की, उनको किताब भी दी। और हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताब ये कुरान पाक, कलाम इलाही, अल्लाह की सिफात में से एक सिफ्त। ये कुरान करीम मखलूक नहीं है। बाद लोग कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जो कसम खाना चाहे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मन अरादा अन यहलिफ फल यहलिफ बिल्लाह, जो कसम खाना चाहे वो अल्लाह की कसम खाए वरना खामोश रहे। औल यस्मुत, तेरी कसम, तेरे सर की कसम, मेरे बच्चे की कसम, तेरे बच्चे की कसम, हजरत सरकार दरबार की कसम, सब गलत बातें। जो कसम खाना चाहे सिर्फ अल्लाह की, अल्लाह के जाती नाम की, अल्लाह के सिफाती नाम की, अल्लाह की किसी भी सिफ्त की कसम खा सकता है। और कुरान करीम जब अल्लाह की सिफ्त है तो इसकी कसम खाना जायज़ होगा या नहीं? पिछले दिनों किसी ने कहा कि फिर ये कहीं शिर्क तो नहीं कुरान की कसम खाना? कुरान कलाम इलाही और कलाम इलाही अल्लाह की सिफात में से उसकी सिफ्त है, ये मखलूक नहीं है। ये कागज का नाम तो कुरान नहीं है ना। कुरान वो कलाम है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया था। ये कागज़ में तो हमारे लिए महफूज किया गया कि हम पढ़ सकें, भूल जाते हैं फिर देख सकें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अम्बिया किराम को किताबें दीं, वल मीज़ान, और फरमाया कि हमने अम्बिया को मीज़ान दिया, तराजू दिया, खैर और शर में फ़र्क करने के लिए, हक और बातल में फ़र्क करने के लिए, सही और गलत को तोलने के लिए हमने मीज़ान दिया अपने अम्बिया को कि इन लोगों के अंदर अदल कायम करना है। मीज़ान के बग़ैर अदल कायम होगा नहीं, हो पाएगा जब हमें पता ही नहीं कि ये वज़न क्या है क्या नहीं है। मीज़ान आपको दोनों पलड़ों में बराबर करेंगे, अदल का पता चल जाएगा कि दोनों पलड़े बराबर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने अम्बिया को ये तीन चीज़ें दीं, बयनात, किताब और मीज़ान, और साथ फरमा दिया लियकूमन नासु बिलक़िस्त, ताकि लोग अदल पर कायम रहें। इन तीन चीज़ों के ज़रिए ताकि लोग अदल पर कायम रहें, अदल को अपनाए रखें, अदल इज्तिमाई, अदल इनफरादी, अपने ज़ाती तौर पर अदल और पूरे माशरे में इज्तिमाई अदल ये कायम हो। وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ, और हमने लोहा नाजिल की, हमने लोहा नाजिल किया, فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ, इसमें लोहे में बहुत ही सख्ती है। लोहे की तबीयत सख्त है, ये बात मैंने पहले भी जिक्र की थी कि लोहा जो है ये एक हैबतनाक चीज़, सख्त, दुनिया की सख्त तरीन चीज़ें इससे बन रही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शाह माया कि इसमें हमने लोहा भी उतारा जिसमें कि सख्त हैबत व कुव्वत है। व मुनाफ़िउ लिन्नास, और लोगों के लिए फ़ायदे भी हैं। अब अम्बिया किराम को अल्लाह ने कहा कि ये मंशूर है, ये तुमने करना है, किताब तुम्हारे पास, बयनात तुम्हारे पास, मीज़ान तुम्हारे पास। अब नबी ने कहा कि ये करना है और सामने वाला कहे कि मैं नहीं करता, तो उसका इलाज भी तो होना चाहिए था ना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसका इलाज करने के लिए ये लोहा नाजिल किया। लोहे से मुराद कुव्वत, लोहे में कुव्वत है और माशरे में कुव्वत, जहाँ चीज़ों की कुव्वत लोहा काम आएगा वहीं इंसानों के अंदर भी एक कुव्वत होनी चाहिए। और वो कौन सी कुव्वत है? अस्करी कुव्वत, फौजी ताकत, सियासी कुव्वत, ये चीज़ें भी मौजूद होंगी।
हाकिम ताकतवर होगा उसके सामने कोई सरकश सर नहीं उठा सकेगा। और हाकिम जब पैगंबर भी हो, अल्लाह का नबी भी हो, तो जाहिर है कि वो नबी जो कुछ नाफिज करना चाहेगा उसकी राह में जो रुकावटें आएंगी उनको दूर करने के लिए लोहा चाहिए, ताकत चाहिए, कुव्वत चाहिए। एक पार्टी ने कहा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया वअनज़लनल हदीद, हमने लोहा नाजल किया। उन्होंने कहा हदीद से मुराद हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु। सारा खाता खोल कर उन्होंने अपने घर में डाल लिया, कहा कि हदीद से मुराद हज़रत अली। अगर हदीद से मुराद हज़रत अली ही ले लिए जाएं तो इसका मतलब ये हुआ कि नबी तो मोहम्मद मुस्तफ़ा हुए, और हदीद से तावन लिया जाएगा शरीयत को नाफज करने के लिए वो नबी तो ना हुए। दो रंगी देखें, उधर कह रहे हैं जिब्राइल भूल गया, आना था अली पर चला गया नबी पर, यानी वही लेकर नाउज बिल्ला जिब्राइल से गलती हो गई। और इनके नज़दीक तो नाउज बिल्ला अल्लाह को भी मालूम नहीं पड़ा कि ये वही कहाँ चली गई, अल्लाह को भी नहीं इल्म हो सका कि ये वही मैंने कहाँ भेजी, ये डिलीवर कहाँ हो रही। कितना अजीब दिमाग है। कहते हैं कि झूठे का दिमाग नहीं होता, दरोग गोरा हाफजा नबाशिद, फारसी में मिसाल है, झूठे आदमी का हाफजा नहीं होता थोड़ी देर पर। अब इतना झूठ बोलना है तो क्या क्या याद रखेगा, एक घंटा पहले कुछ बका है, अगले घंटे में कुछ पिछले और अगले में कहाँ तनाकुज आ गया पता ही नहीं चलता। वहाँ कह रहे हैं कि अली को नबी होना चाहिए था, यहाँ कह रहे हैं कि नबी पर जो हदीद नाजल किया गया वो हज़रत अली है। सियासी माशी माशरती मादी अफरादी सारी कुव्वतें मुराद ली जा सकती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने नबियों को शरीयत नाफज करने के लिए कुव्वत दी, वो लोहा है। और लोहे की कुव्वत ज़ाहिर है कि हम ज़ाती तौर पर भी हर शख्स इस्तेमाल करता है, इस बारे में मैंने कई चीज़ों के नाम लेकर भी पिछले एक बल्कि पहले दर्स में हदीद अल हदीद के तारफ में ये बातें जिक्र की थी। अल्लाह ने फरमाया कि इसमें, और फिर ये देखें कि अल्लाह ने नबियों को जो मंशूर दिया, कहा कि तुम्हारे पास बयनात, तुम्हारे पास किताब जिसमें लाहे अमल ज़िंदगी का दस्तूर हयात है, जिसको तुमने अपनाना है और सामने वालों पर नाफज करना है, साथ ही लोहे का जिक्र कर दिया। तो इसका मतलब ये कि ये जो दस्तूर हयात है इसको नाफज करने के लिए जिस लोहे की ज़रूरत है वो हमने आपको दिया और नाजल किया। लोहा तो ज़मीन में होता है, ये बात भी मैंने जिक्र की थी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो चीज़ ज़मीन में पैदा की अल्लाह ने पैदा की, वो नाजल कहे या नीचे से उगाना कहे बात तो वही है। जैसा कि सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 6 में भी ये बात मौजूद है, सूरत नंबर 39 आयत नंबर 6, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वहाँ इरशाद फरमाया है खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा थुम्मा जअला मिन्हा ज़ौजहा वअन्ज़ल लकुम मिनल अनआम समानिया था अजवाज। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हारे लिए जानवरों के 8 जोड़े नाजल किए। अब जानवर नाजल होते हैं ऊपर से? नहीं, जानवर तो ज़मीन में ही, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का निज़ाम है, वो ज़मीन में ही पैदा होते हैं, ज़मीन में ही मर जाते हैं, वो आसमान से नाजल नहीं होते। लेकिन जिस तरह यहाँ जानवरों को आसमान से नाजल करना कहा, ऐसे ही लोहे को नाजल करना कहा, जबकि लोहा पहाड़ों से निकलता है, ज़मीन से निकलता है, लेकिन चूंकि अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह की मर्ज़ी से उसके हुक्म से निकलता है, लिहाजा नाजल का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया। अल्लाह ने फरमाया कि हमने लोहे को नाजल किया और दस्तूर हयात मंशूर को नाफज करने के लिए जो लोहे की ज़रूरत है उसका इशारा कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुख्तलिफ मकामात पर और तरह से भी दिया है। लोहे से अगर आप टेक्नोलॉजी मुराद ले लें, टेक्नोलॉजी में मेरा ख्याल है हर जगह लोहा ही इस्तेमाल होता है या नहीं? टेक्नोलॉजी तो लोहा ही लोहा है, जितनी फैक्ट्रियां, जितनी मिलें, जितनी मशीनें, सब लोहे की
और यही टेक्नोलॉजी है। इलेक्ट्रॉनिक्स में प्लास्टिक बहुत हैं लेकिन टेक्नोलॉजी में लोहा ज़्यादा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में हमें ये लोहे का लफ्ज़ इस्तेमाल करके ये भी इशारा दे दिया कि टेक्नोलॉजी सीखने में भी कोई हर्ज नहीं है। ये ज़रूरी नहीं है कि आप मौलवी हैं तो और कोई चीज़ ना आए, आप मौलवी भी हो सकते हैं और एक बेहतरीन मैकेनिक, मौलवी भी हो सकते हैं और बेहतरीन इंजीनियर। मैकेनिक कहने से ज़रा बात छोटी सी हो जाती है, मैकेनिक छोटा नहीं होता लेकिन इंजीनियर का दर्जा ज़रा स्पेशल है। मौलवी भी हो सकते हैं इंजीनियर भी, मौलवी भी हो सकते हैं डॉक्टर भी, मौलवी भी हो सकते हैं प्रोफेसर भी। ये ज़रूरी नहीं है कि जो दीनी इल्म सीख ले वो कुछ ना सीखे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में 114 सूरतें नाज़िल फरमाई हैं, उन 114 सूरतों के नामों पे अगर थोड़ा सा आप गौर करें तो पता चलेगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुछ इशारे दिए हैं कि कुछ सीख लो, कुछ ना कुछ सीखो, दुनियावी उलूम हासिल करो, कोई मना नहीं, शरीयत को छोड़कर नहीं, दीन इस्लाम की तालीमात हासिल करो, दुनिया की तालीमात भी ले लो, कोई हर्ज नहीं। कौन सा इल्म सीखना मना है? सीखना, एक इल्म का सीखना हराम भी है और वो है इल्मे सहर या नजूम। इल्मे सहर और इल्मे नजूम का सीखना हराम है। इसके अलावा कोई भी आप सीखिए, कोई इल्म सीखिए, कोई मना नहीं, क्योंकि ये अल्लाह ने हराम करार दिया, इसे कुफर करार दिया, ये मना है। अब कुरान करीम में सूरतों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस तरह इशारा दिया है, इसका छोटा सा एक स्केच मैं देता हूँ। इस मौजू पर मेरा एक दर्स है जद्दा में, मेरे वेबसाइट पर मौजूद है, अगर किसी ने देखना हो कि क्या इस्लाम तरक्की की राह में रुकावट है, ये अनवान है उसका। क्या इस्लाम हमारी तरक्की की राह में रुकावट है? कतन नहीं है, बल्कि इस्लाम अगर अपनाएं तो दुनिया में बेहतरीन तरक्कियां मिल सकती हैं और मिली मुसलमानों को। कुरान करीम में सूरतुल बकरा है, दूसरी ही सूरत है ना, सूरह फातिहा के बाद सबसे बड़ी पहली सूरत, बकरा जानवर है। सूरह नमल है, नमल चींटी। सूरत नहल, शहद की मक्खी, है ना, ये नाम सारे, ये जानवरों का जिक्र, नाम सूरतों के नाम रखे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, ये जानवर हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इशारा दे रहा है कि इल्मे हैवान, जानवर क्या क्या इल्म है का नाम बायोलॉजी, इल्मे हैवान सीखने में कोई हर्ज नहीं, सीखिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बकरा कहा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नमल कहा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नहल कहा, और इसी तरह कई और चीज़ें ऐसी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिक्र फरमाई जिनमें जानवरों का जिक्र है। अनकबूत है, मकड़ी सूरत है या नहीं, सूरतुल अनकबूत। तीसवें सिपारे में है सूरतुल फील, बहुत बड़ा जानवर। नमल का जिक्र भी किया सूरत का नाम, और फील हाथी का जिक्र भी किया सूरत का नाम। ये इशारा है इल्मुल हैवान सीखने का, और उलमा इस्लाम में से बाज़ उलमा बड़े मशहूर हैं इल्मुल हैवान के माहिर, अल्लामा दमीरी, अल्लामा जाहिज, बड़े बड़े अल्लामा और इल्मुल हैवान के इतने माहिर कि उनकी किताबें आज तक साइंसदान तर्जमे कर करके पढ़ रहे हैं। अपने ज़माने में सदियों पहले उन्होंने जानवरों के, कीड़ों के, पतंगों के, सांपों के, ये के वो के, समुंदर के और बर्रो बाहर के जानवरों के नाम, उनकी सिफात, उनका ये और उनका वो, कोई हर्ज नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें नहल, आपने कभी देखा शहद की मक्खी का छत्ता, उस छत्ते पे जब मक्खी ना हो, पूरा छत्ता गौर से देखें, अनार के दाने। अभी पिछले दिनों एक फोटो चल रहा था, ये जो आजकल हमारा मीडिया है उसमें बड़े ज़ोर शोर से व्हाट्सअप में, ये में, वो में एक फ़ोटो आया हुआ है, अनार को बड़े अच्छे तरीके से काटा हुआ, कहा कि इस तरह अल्लाह के सिवा कोई शख्स दाने नहीं जोड़ सकता,
इतना सा अनार होता है, दानों का ढेर, और अल्लाह ने कैसे बारीक सा पर्दा भी दरमियान में रखा हुआ है, वो जिली सफेद, अल्लाह रब्बुल इज्जत की कारीगरी। और अगर आप शहद की मक्खी का छत्ता देखें, इतनी बेहतरीन इंजीनियरिंग, आर्किटेक्ट क्या करेंगे, किसी आर्किटेक्ट को कहो कि इस तरह का छत्ता बना के दे दे, मुश्किल हो जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा सीखो, इससे भी सीखो, उससे भी सीखो, चींटियों से सीखो। चींटियां पूरा एक निज़ाम हुकूमत कायम है उनका भी, और ख़ास तौर पर शहद की मक्खी का तो अपने छत्ते में एक बकायदा ममलकत है। और आपके इलम में होगा कि शहद की मक्खियों में से एक मक्खी को मलका कहा जाता है, और शहद के छत्ते से शहद निकाल के उसमें से कुछ चीज़ें स्पेशल अलग की जाती हैं जिसका नाम है गिज़ाउल मलका। गिज़ाउल मलका ये जितनी शहद वाली दुकानें हैं आपको उनमें से मिलेगा, शहद की इतनी सी शीशी लेकिन शहद से कई गुना महंगी। कहते हैं ये गिज़ाउल मलका जो शहद के छत्ते में मक्खियों की बादशाह है, रानी है, उस मलका की ये गिज़ा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें इशारे दे दिए। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हदीद, लोहा, फैक्ट्रियां, मिलें, मशीनें, मशीनरी, जो कुछ भी है बनाओ, बनाना सीखो, चलाना सीखो, कोई हर्ज नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें इंडस्ट्री की तरफ भी तवज्जो दिला दी। आप अंदाज़ा करें कि पूरे कुरान करीम में हम 5 मरतबा रोज़ाना नमाज पढ़ते हैं, सूरत तो सलाह के नाम की कोई सूरत नहीं है, या है कोई सूरत तो सलाह? कोई नहीं। सूरत तो ज़कात कोई नहीं। नमाज और ज़कात इस्लाम के अहम तरीन रुकन, इन नाम की सूरतें नहीं हैं। बकरा है, फील है, नमल है, नहल है, और इस तरह के मुख्तलिफ नाम जो हैं वो मौजूद हैं। और इसी पर बस नहीं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहीं शम्स, कहीं कमर, कहीं नजम, ये तीनों सूरतों के नाम हैं ना। आसमानों का जिसे उलूमे फलकियात कहा जाता है, उलूमे फलकियात, चांद, ये वो, और फिर सूरतुल बुरूज है, बुर्ज। हमारे लोगों ने बुर्ज उलट के रख दिए, कहा कि तू फलां बुर्ज का है, तेरा ये होगा, तेरा फलां के साथ मेल, अजीब किस्म की हरकतें लिखना शुरू कर दी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किस निज़ाम को बनाया था, इन लोगों ने उसको लोगों की किस्मों में फिट कर दिया। तू बुर्ज सौर है, सौर जानते हैं, सौर बैल को कहते हैं अरबी में, सौर बैल को कहते हैं, बैल। अब किसी को कहा कि तू बुर्ज सौर से है, दूसरे को कहा तू बुर्ज अकरब से है। अब अकरब बिच्छू, अब बुर्ज सौर वाले का बुर्ज अकरब से कुछ ऐसा ताना माना मिलाएंगे, कहेंगे कि ये दोनों आपस में मिल जाएं तो ये हो जाएगा और वो हो जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये इसलिए नहीं बनाए थे। उलूम, उलूमे फलकियात हासिल करो, कोई हर्ज नहीं। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरतों में मुख्तलिफ नाम ले ले के मुख्तलिफ किस्म के उलूम की तरफ हमें तवज्जो दिलाई, और उन्हीं में से ये एक हदीद भी है। ऐसे ही सूरतुल फजर है, सूरतुल लैल है, सूरतुल असर है। मुख्तलिफ औकात, औकात का इलम हासिल करने में कोई हर्ज नहीं है। और हदीद, लोहा, अल्लाह ने फरमाया फी हिबासुन शदीद, इसमें बड़ी कुव्वत और इसमें बड़ा रोब और दबदबा और दहशत है। वह मुनाफे उलिन्नास, और लोगों के लिए बेशुमार मुनाफे हैं। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि लोहा ना होता तो ये बिल्डिंग खड़ी ना हो पाती। देखने में हमें कहीं लोहा नज़र नहीं आ रहा, लेकिन ये छत भरी हुई है लोहे से, लोहे ने ही छत को उठा रखा है। फी है मुनाफे उलिन्नास, इसमें लोगों के लिए बेशुमार मुनाफे, पूरी बस लोहे की, गाड़ी लोहे की, ट्रेन लोहे की, ये लोहे का, बेशुमार फ़ायदे अल्लाह ने इस लोहे में लोगों के लिए रखे हैं। वाले या अलम अल्लाह मैं यन सुरहू व रसुलहू, और ताकि अल्लाह देख ले, मैं यन सुरहू व रसुलहू बिल गैब, अल्लाह को देखे बगैर। अल्लाह की मदद कौन करता है?
اور اس کے رسولوں کی مدد کون کرتا ہے؟ وتفاخر ان اللہ قوی عزیز، اللہ قوی ہے اور اللہ عزیز ہے، یہ اللہ کی مدد اور رسولوں کی مدد کیا ہے؟ یہ موضوع تھوڑا سا انشاءاللہ اگلے درس میں تفصیل کے ساتھ ذکر کریں گے۔ اللہ رب العزت سے میری دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کریم کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ اشتہار تو میں نے درس کے دوران آپ کو بتا ہی دیا ہے نا کہ اسی مسجد میں انشاءاللہ اگلی جمعرات کو، یعنی آج سے 9 دن بعد، بعد نماز عشاء اسی وقت، ماہ شعبان بدعات کے گھیرے میں، پچھلا درس تھا ماہ رجب بدعات کے گھیرے میں اور یہ ہے ماہ شعبان بدعات کے گھیرے میں، اور میں نے پچھلی مرتبہ بھی اعلان کرتے ہوئے کہا تھا کہ ماہ شعبان بدعات کے گھیرے میں نہیں بلکہ مسلمان بدعات کے گھیرے میں۔ آج کل مسلمان معاشرہ ہی بدعات کے گھیرے میں آیا ہوا ہے، صرف شعبان نہیں، رجب ہی نہیں، بلکہ مسلمان ہر مہینے میں ہر روز قدم قدم پر بدعات میں مبتلا ہیں، اور کم از کم شعبان اور رجب کے بارے میں تو کافی ساری تفصیلات جو ہیں آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ فضیلت الشیخ سید معراج ربانی صاحب کا خطاب ہوگا انشاءاللہ، آپ بھی تشریف لائیے اور اپنے دوست و احباب کو بھی لائیے۔ اور یہ سی ڈی تو شاید آپ کو مل گئی ہے سب کو، اور آپ کے علم میں ہوگا کہ یہ سی ڈی میں جو ابھی آ رہے ہیں آسانی ہے آپ کے لیے، کیونکہ ہر آدمی کے پاس ویب سائٹ وغیرہ کا سلسلہ نہیں ہوتا۔ یہ دروس جو ہیں وہ ویب سائٹ پر بھی موجود ہیں، 30واں سپارہ پورا، 29ویں سپارے کا کچھ حصہ، یہی درس جو آپ کے ہیں، اور انشاءاللہ 29 کا اور 28 کا ابھی جلد ہی کاشف بھائی مکمل کر دیں گے انشاءاللہ اس مہینہ کے اندر اندر، چھٹیوں کے اندر اندر، تو یہ اپ ڈیٹ ہو جائے گا کہ روزانہ جو درس یہاں بدھ کو ہوتا ہے انشاءاللہ اگلے بدھ تک وہ آپ کو ویب سائٹ پہ مل جایا کرے گا بإذن اللہ تعالی۔ ایک بات یہاں دیکھنے میں آئی ہے، اس مسجد میں نہیں بلکہ وہ اکثر مساجد میں ہے، ہمارے لوگ پاکستان سے، انڈیا سے کوئی بھی چیز دیکھتے ہیں، انہیں اچھی لگتی ہے، لا کے مسجد میں رکھ دیتے ہیں، جبکہ پتہ چلتا ہے کہ خرافات، یہ جنس کا ہم ذکر کر رہے ہیں، اگلا درس ہوگا جس موضوع پر، بدعات کے موضوع پر، بدعات کے پلندے مسجدوں کے اندر۔ اس مسجد سے ابھی آج ہمارے ایک بھائی نے ایک پمفلٹ اٹھا کے دیا ہے جو ہمارے برصغیر پاک و ہند کے بدعتی مولویوں میں سے کسی نے لکھا ہوا ہے، اور اپنی بدعات کو ایجاد نشر و اشاعت کے لیے کہاں کہاں پہنچا رہے ہیں۔ صبیخا کی جامع علی بن ابی طالب میں وہ بدعت کا پلندہ موجود تھا، کسی نے نماز سے پہلے اٹھایا، شیخ سے میں نے بات کی تو انہوں نے آپ سب کو، ہر شخص کو کہا کہ دوری شکل میں ہر ہفتے کم از کم یہ جتنے ریکس ہیں قرآن کریم کے، جہاں جہاں یہ کتابیں ایسی چھپائی جاتی ہیں، انہوں نے کہا کہ ہر آدمی ذمہ داری سے چیک کر لیا کرے، جو چیز اسلام کے منشا کے مخالف ہے، جس میں شرکیہ امور یا بدعات پائی جائیں، اس کو اٹھا لیں، جمع کرانے کی کوئی ضرورت نہیں، اسے اٹھا کے لے جائیں، کیونکہ مسجدوں میں اس طرح کی چیزوں کا رہنا صحیح نہیں ہے۔ اگر زراعت میں خسارہ ہوا، یعنی جتنا مال زراعت میں خرچ کیا اس سے کم پیداوار ہوئی، تو کیا اس پر زکوٰۃ فرض ہے؟ اللہ رب العزت نے زکوٰۃ جو رکھی ہے فصلوں پر وہ ہے عشر، اور عشر کیا ہے؟ آپ اگر زمین کو پانی، اللہ رب العزت بارش کے ذریعے پانی دے رہا ہے، جیسا کہ بعض علاقوں میں بارانی علاقے جن کو کہتے ہیں، صرف بارش سے وہ فصلیں سینچتی ہیں، ان علاقوں میں آپ کو 10واں حصہ 1/10 دینا ہوگا، یہ ہے عشر۔ عشر عشرہ، عشرہ تو معلوم ہی ہے نا سب کو، عشرہ 10 کے نوٹ کے اوپر بھی عشرہ لکھا رہتا ہے، تو اس کو عشر جب کہیں گے تو اس کا مطلب ہے 10واں 1/10۔ اگر فصل بارانی ہے، آپ کو پانی کا خرچہ نہیں دینا پڑتا، بلکہ اللہ رب العزت کی طرف سے بارش ہوتی ہے، فصل ہو جاتی ہے، اور ایسے علاقے بہت ہیں، فصل وہ لوگ زمین کھیتی باڑی کر کے دانہ پھینک دیتے ہیں، بارش ہوتی ہے، فصلیں اگاتی ہیں، پاکستان کے بعض علاقے میں نے خود بھی ایسے دیکھے ہوئے ہیں،
कश्मीर की तरफ बहुत सारी जगह हैं कि वहाँ पानी पहुँचाया नहीं जा सकता, कुछ पहाड़ी इलाके ऐसे ऊँचे नीचे हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल से बारिशों से उनकी ज़मीनें जो हैं वो सींचती हैं, सैराब होती हैं, ऐसी जगह में दसवां हिस्सा, और अगर आप उसको ट्यूबवेल का, नहर का कोई पानी देते हैं तो ट्यूबवेल का डीजल खर्च होगा, और नहरी पानी है तो उस पर आबियाना कुछ टैक्स वगैरह देना पड़ता है, उसका खर्चा आएगा। ऐसी शक्ल में आपको दसवां नहीं बल्कि बीसवां हिस्सा, यानी सौ में से पाँच, निसफुल उशर, 5% रह गया ना, 5% देना होगा। लेकिन एक हद मुकरर है, इस हद तक आपका गल्ला होगा, उससे ऊपर जाएगा तो फिर आपको वो ज़कात देनी पड़ेगी, उससे कम रहेगा तो फिर आपको ज़कात देनी ही नहीं पड़ेगी। सवाल ये है कि कुछ ऐसे बुरे आमाल हैं जिनका मैं बार बार इर्तिकाब करता हूँ, बाद में मैं तौबा करता हूँ लेकिन फिर उस गुनाह का मुर्तकिब हो जाता हूँ, गोया के बार बार वो गुनाह मुझसे हो जाता है, शरीयत का ऐसे शख्स पर क्या हुक्म आयद होता है? इस शख्स ने तौबा की हकीकत नहीं समझी, अगर तौबा की हकीकत को समझा होता तो यकीनन ये काम ऐसे ना होता। तौबा की हकीकत क्या है? दिल से उस काम को आइंदा ना करने का पक्का इरादा कर ले, जो कर चुका उस पर निदामत का इजहार करे, शर्मिंदा हो, और अभी से इसी वक्त उस काम को छोड़ दे। अब ये तीन शर्तें हैं, जब मामला अल्लाह का और बंदे का हो, और जब मामला बंदे का और बंदे का हो तो चौथी शर्त ये है कि जिसको तकलीफ़ दी है उससे माफ़ी मांगे, जिसका माल चुराया है उसका माल वापस करे, जिसकी हक तलफी की है उसका हक अदा करे। ये चार शर्तें अगर सही मानों में समझ कर कोई तौबा करता है तो इंशाल्लाह ये नौबत नहीं आती, लेकिन अगर फिर भी कभी आती है तो हम इंसान हैं, भूल जाते हैं। लेकिन ये कि जब काम गलत करने लगे और बाकायदा नियत हो के सुबह तौबा करेंगे, माफ़ हो जाएगा, फिर कल करेंगे, फिर परसों तौबा करें, तो ये तो तौबा को खेल बनाने की बात है, ये तौबा नहीं है। लिहाजा तौबा करें, सही मानों में जो उसकी चार शर्तें हैं वो पूरी करते हुए इंशाल्लाह फिर आपकी पोजीशन आइंदा ऐसी नहीं रहेगी। कंपनी से मिलता हुआ हेल्थ इंश्योरेंस सही है या नहीं? अगर मामला हो इंश्योरेंस आपके अपने करवाने का तो वो जायज़ नहीं है, और अगर इंश्योरेंस है गवर्नमेंट की तरफ से, कोई मजबूरी है आपकी, मिसाल के तौर पर गवर्नमेंट ने कार इंश्योरेंस की मजबूरी कर दी है कि आपको अपनी कार इंश्योर करानी होगी, तो ये मंजूर मजबूरी है, हमारा तो कोई इसमें कसूर नहीं है ना, ठीक है करा लें। अब आप कहें कि कार इंश्योरेंस हो गई, लाइफ इंश्योरेंस भी करवा लेते हैं, तो गवर्नमेंट ने ये तो नहीं कहा लाइफ इंश्योरेंस करवाओ। अब लाइफ इंश्योरेंस करवाई है तो लगे आते हैं वाइफ इंश्योरेंस भी करवा लेते हैं, अकेली मेरी ही क्यों रहे, बीबी की भी हो जाए, तो ये तो आप बढ़ते ही चले जा रहे हैं, ये कहाँ जाके ये तान रुकेगी। इंश्योरेंस जहाँ मजबूरी है, कंपनी वालों को गवर्नमेंट ने डंडा लगाया हुआ है कि अपनी जितनी लेबर या जितने एम्प्लाई हैं उन सब की इंश्योरेंस करवाओ, वो करवा रहे हैं, आप फ़ायदा उठाइए इंशाल्लाह कोई बात। लेकिन अब आप कहें कि यहाँ तो मेरी भी हो चुकी है और मेरी बीवी की भी है, और पाकिस्तान में मैं अपने जो भाई बहन जो कफालत में हैं या वालदान हैं मैं उनकी भी करवा देता हूँ, ये नाजायज़ हो। जहाँ तक मजबूरी है वहाँ तक रहिए, बिल्कुल वो मिसाल जो फ़ोटो की है, पासपोर्ट के लिए फ़ोटो चाहिए, हज करने के लिए भी पासपोर्ट चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस के लिए, CR निकालने के लिए, ये करने के लिए वो करने के लिए फ़ोटो चाहिए, ठीक है मजबूरियाँ। अब एक फर्स्ट क्लास फ़ोटो बना के टेबल पे भी रख दें, एक दीवार पे भी लगा दें, तो क्या ये भी मजबूरियां हैं? और कभी कभी कहीं कहीं तो बड़ा अजीब सा, पता नहीं अब उसको क्या कहें, गैरत मर चुकी होती है या गैरत कम बल्कि मर ही चुकी होती है, अपनी दुल्हन का फ़ोटो जिस दिन वो सुहाग के जोड़े में, लाल रंग का जो मशहूर जोड़ा होता है और बड़ा स्पेशल होता है, उस जोड़े में फ़ोटो, साथ में ये दूल्हा मियाँ भी बैठे हुए हैं, और गैरत इस हद तक मर चुकी है, बैचलर रह रहा है अपने कमरे में, टेबल पे वो फ़ोटो रखा हुआ है मियाँ बीवी का, और साथ दो चार साथी भी रहते हैं।
और कोई लोग आते हैं कोई जाते हैं, ज़ारे बैचलर डेरे में क्या होता है, ये नहीं। अगर मजबूरी से फ़ोटो बनवाया है तो मजबूरी की हद तक है, अब ये नुमाइश ना शुरू कर दें कि ये मेरी बेगम है, ये मेरी बीवी है और शादी के दिन मैं इस तरह का था, ये काम छोड़ दें। हम जब किसी से तकदीर पर ईमान लाने की बात करते हैं तो वो कहते हैं अल्लाह तो सब जानता है और उसी की मर्ज़ी से अच्छा बुरा होता है, बुरा हम नहीं करते बल्कि वो अल्लाह के हुक्म से होता है, तो इसका हम जवाब क्या दें। अब ये वो लोग हैं जो कुछ जो गुनाह करना चाहते हैं वो अल्लाह के खाते में डालना चाहते हैं, ये वो लोग हैं। इनको एक ही जवाब, छोटा सा, मैं जो अमूमन तफसील में जाए बगैर छोटा सा जवाब कोट करवाता हूँ, वो ये है कि उसे कहें कि तकदीर में रोटी और रोज़ी भी लिखी हुई है कि कितनी किसी को ज़िंदगी में मिलनी है, लिखी हुई है या नहीं। हर आदमी की रोटी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस दिन लिख रखी है जब ये अभी माँ के पेट में था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही सनद से साबित हदीस है कि 40 दिन नुतफ़ा और उसके बाद मुज़गा अलका, अभी कितने दिन हुए हैं, 40 और 40 120, 4 महीने। माँ के पेट में जनीन को 4 महीने होते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरिश्ते को कहता है कि अब लिखो ये नेक होगा या बद होगा, शकीयुन अम सईद, ये लिखो कि दुनिया में कितनी देर जिंदा रहेगा और ये लिखो कि इसको दुनिया में कितना रिज्क मिलेगा। हमारा रिज्क तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस वक्त लिख रखा है जब हमें दुनिया में भी अभी नहीं आए थे, माँ के पेट में 3-3 अंधेरों में, उस वक्त अल्लाह ने रोज़ी लिख दी थी, फिर भी वीज़ा लेते हांकते फांकते बांग्लादेश पाकिस्तान इंडिया ये मस्जिद सुबेखा में बैठे हुए हम सारे क्यों आए हैं, यहाँ दर्द सुनने के लिए नहीं हम आए, हम कमाई करने के लिए मुल्क से आए हुए हैं, दर्द तो अल्हम्दुलिल्लाह वैसे मिल गया, कमाई के लिए आए हैं या नहीं। हमारे इस भाई को कहा जाए कि जाओ अपने घर में जाके बैठो इंतज़ार करो, अल्लाह ने रोज़ी लिख रखी है वो रोज़ी तुम्हें पहुँचाएगा, बैठो घर में, फौरन जवाब आता नहीं जी हरकत में बरकत है, इसके लिए बेहतरीन जुमला रखा, हरकत में बरकत है, हरकत करेंगे तो कुछ आएगा, अल्लाह के नेक बंदे वहाँ भी हरकत में बरकत है, अच्छी हरकत करो अच्छी बरकत आएगी, बुरी हरकत करोगे दुनिया में भी जूते पड़ेंगे और आखिर में जना की सज़ा दुनिया में भी आखिरत में भी, कितने गुनाह हैं जिनकी बाकायदा दुनिया में भी सज़ा है और आखिरत में भी सज़ा है, लिहाजा अपने गुनाहों को अल्लाह के सर न मर दिया करें, जो गुनाह है वो एतराफ़ करना चाहिए कि मुझसे होता है, और अगर नहीं तो ये रोज़ी का खाता अपने सामने रख लें और हिम्मत करके दिखाएँ कि आपका तकदीर पर कितना ईमान है, पता चल जाएगा। हमें तो नहीं पता ना कि अल्लाह ने हमारी रोज़ी कहाँ लिखी हुई है, उसने लिखा हुआ था हम यहाँ आ गए, लेकिन घर में नहीं बैठ पाए, हमने कहा कि हरकत करें ताकि बरकत आए, उसी तरह बुराइयों से बचने की कोशिश करें और नेकियां करने की कोशिश करें ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो उसने हमारे लिए लिख रखा है वो लाइन हमारी सीधी रहे। हज में 10 ज़ुलहज को सही और तवाफ़ ज़ियारा है, इसका दूसरे दिन करना सही है या नहीं, अगर कोई उज़र कोई मजबूरी हो तो दूसरे दिन तीसरे दिन कभी जब मजबूरी ज़ायल हो कर सकते हैं, इंशाअल्लाह इसमें कोई हर्ज नहीं है। सुन्नत ये है कि वो 10वें दिन तवाफ़ ज़ियारा और सही कर ली जाए, और अगर कोई मजबूरी की वजह से लेट करता है तो कोई हर्ज नहीं है। हमारे वालिदैन की सेहत के लिए दुआ कीजिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके और सब मुसलमान भाइयों के वालिदैन को तमाम मुसलमानों को शिफाए कामला अजलाता फरमाए, जिनके वालिदैन फौत हो चुके हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके वालिदैन की मग़फ़िरत फरमाए। हज पे आ रहे हैं, हज पर मुनअक़द सीडी कहाँ मिलेगी, ये प्रोग्राम अगर यहाँ हुआ तो हो सकता है कि इसी जगह हो जाए, और हो सकता है कि जैसे वो पिछला मरकज़ छूटा है ना, ये जो
गोल्डन जूस के कोने में था, उसी तरह उससे भी एक बेहतरीन जगह, फर्स्ट क्लास जगह मेरा ख्याल है ले ली गई है। और ये जो दूसरी टावर है, दूसरी टावर के साथ कोई बिल्डिंग है मैंने देखी नहीं, मौलाना शमसुज्जमान साहब आके शायद चले गए हैं इश्तहार दे के, वो बता रहे थे कि जगह बहुत खुली, बहुत फर्स्ट क्लास, लेडीज़ के लिए अलग इंतज़ाम, मर्दों के लिए अलग इंतज़ाम, कुर्सियाँ टेबल ये वो एक फर्स्ट क्लास। जो लोग हमारी मस्जिद में नहीं आते कि वहाँ कुर्सी नहीं होती, नीचे बैठना पड़ता, इंशाल्लाह उनको कुर्सी बैठने के लिए मिला करेगी। कुर्सी ऐसी ही चीज़ है, मस्जिद में आते ही नहीं कि बैठ के दर्स सुनना पड़ेगा, नीचे बैठ के, कुर्सी हो तो आ जाते। अल्लाह ताला हमें हर जगह नेक बात सुनने के लिए हर जगह बैठने की तौफीक अता फरमाए। उम्मीद है कि इंशाल्लाह अगर वो उससे पहले तैयार हो गया, क्योंकि अभी उसको फर्निश करना ये वो करना, पहले तैयार हो गया तो हज का प्रोग्राम अल्लाह ने ज़िंदा रखा तो इंशाल्लाह ज़िंदा रखा और यहाँ रखा, क्योंकि पता नहीं होता ना आदमी मर जाए चला जाए, ज़िंदा रहे यहाँ रहे, अल्लाह ने तौफीक दी तो इंशाल्लाह उस मरकज़ में, अगर वो ना बना तो यहाँ, लेकिन वो हज का कोर्स जो 3 दिन या 5 दिन हुआ करता है इंशाल्लाह अज़ीज़ वो होगा। अल्लाह ताला मुझे और आप सब लोगों को हज की भी तौफीक अता फरमाए और नेक अमाल की तौफीक से भी नवाजे।